नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसे सिरप के बारे में जिसको आप घर पर ही बना सकते हैं और इस सिरप के बराबर कोई बाजार में मिलने वाला सिरप भी काम नहीं करता। जी हाँ, कैसी भी खांसी हो तुरंत कंट्रोल करने का सिरप है आपके घर में मौजूद। तो चलिए आपको वो तरीका बताते हैं। दोस्तों, अदरक प्राकृतिक रूप से सर्दी और खांसी को दूर करने का काम करता है। इसके अलावा ये गले में अंदर की ओर आने वाली सूजन को भी कम करता है। इसमें पर्याप्त मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट, एंटीबैक्टीरियल, एंटीऑक्सीडेंट होते हैं और बेहतरीन एंटीवायरस होने के साथ साथ ये कई तरह से फायदेमंद है। अदरक में ओलेओरेस नाम का एक कंपाउंड पाया जाता है जो कफ और सर्दी की समस्या को दूर करने का काम करता है। अदरक के अलावा कफ सिरप बनाने वाला शहद भी स्वास्थ्य के लिहाज से बहुत ही फायदेमंद है। ये गले के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। ये एक एंटीऑक्सीडेंट है और इसमें कई प्रकार के गुण भी पाए जाते हैं जो संक्रमण से सुरक्षा करते हैं। वहीं नींबू में पर्याप्त मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है। एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर नींबू इम्यून पावर को बढ़ाने का काम करता है। इसके अलावा इसमें एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल गुण भी पाए जाते हैं। वहीं ग्लिसरीन एक नेचुरल है। तो चलिए आपको बताते हैं कैसे आप बना सकते हैं घर पर ही एक कप सिरप। एक कप सिरप बनाने के लिए आपको अदरक, शहद, 2 नींबू और पानी की जरूरत होगी। सबसे पहले अदरक को सफाई से छील लीजिए और उसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट दीजिए। उसके बाद एक ताजे नींबू को कद्दूकस कर लीजिए। एक गहरे बर्तन में 1 कप पानी डालकर उसे गैस पर गर्म होने के लिए रख दीजिए। इसमें आधा कप कटी हुई अदरक डाल दीजिए, साथ ही आधा चम्मच घिसा हुआ नींबू डाल दीजिए। इस मिश्रण को 5 मिनट तक उबलने के लिए रख दीजिए और फिर छान लीजिए। इस घोल में शहद डालकर इसे हल्की आंच पर दोबारा से रख दीजिए, लेकिन इसे उबालिए बिल्कुल भी मत। इसके बाद इसमें 2 नींबू निचोड़ दें और इस पूरे मिश्रण को कुछ देर तक धीमी आंच पर पकने दें और उसके बाद जब ये पक जाए तो ये किसी जार में भरकर रख दीजिए। तो इस सिरप के इस्तेमाल से आपके कफ और खांसी की समस्या बिल्कुल दूर हो जाएगी। तो दोस्तों, आज आपने जाना कि आप घर पर कैसे एक बहुत ही कमाल का सिरप बना सकते हैं जो आपके बच्चों के लिए और आपके कफ और खांसी को दूर करने में मददगार है। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद।